Concept of microwave heating effect on food. क्या हाल है जी? माइक्रोवेव हीटिंग कंसेप्ट हमारे जो प्रिंसिपल्स ऑफ फूड प्रोसेसिंग एंड प्रिजर्वेशन का जो लास्ट टॉपिक है, कंसेप्ट ऑफ माइक्रोवेव हीटिंग इफेक्ट ऑन फूड क्वालिटी। तो सबसे पहले हम लोग माइक्रोवेव हीटिंग के बारे में पढ़ लेते हैं। माइक्रोवेव्स आर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स ऑफ रेडिएंट एनर्जी हैविंग फ्रीक्वेंसी रेंजेस फ्रॉम 300 मेगाहर्ट्ज टू 300 गीगाहर्ट्ज। माइक्रोवेव्स क्या है? बेसिकली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं ऑफ रेडिएंट एनर्जी, जिनकी जो फ्रीक्वेंसी है वो है 300 मेगाहर्ट्ज टू 300 गीगाहर्ट्ज। कॉरस्पॉन्डिंग टू वेवलेंथ, जिनकी वेवलेंथ है वो है 0.0012 टू 1 मीटर। लाइट जो हमारे पास आती है वो भी क्या होती है? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स होती हैं। और जिन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स that are less than 300 gigahertz are classified as radio wave। मतलब 3000 गीगाहर्ट्ज से जो नीचे की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स होती है उनको रेडियो वेव्स बोलते हैं। और रेडियो वेव्स की जो फ्रीक्वेंसी होती है 300 मेगाहर्ट्ज टू 300 गीगाहर्ट्ज होती है। और जो हमारी माइक्रोवेव्स होती हैं वो होती हैं एफएम रेडियो की जो वेवलेंथ जो होती है, रेंज होती है, और टेलीविजन ब्रॉडकास्टिंग बैंड्स उनके बीच के आसपास क्लोज उन्हीं के नज़दीक कहीं ना कहीं होती है। माइक्रोवेव्स आर फॉर्म ऑफ नॉन आयोनाइजिंग इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन विद ए फ्रीक्वेंसी हायर देन ऑर्डिनरी रेडियो वेव्स बट लोअर देन इंफ्रारेड लाइट। मतलब माइक्रोवेव्स क्या होते हैं? नॉन आयोनाइजिंग इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस होते हैं। मतलब यहाँ पे आयोनाइजेशन नहीं होता, और फ्रीक्वेंसी जो इनकी होती है वो हायर देन रेडियो वेव होती है बट लोअर देन इंफ्रारेड लाइट होती है। ठीक है। अगर हम माइक्रोवेव ओवन्स जो हम लोग यूज़ करते हैं घरों में, अगर उसकी बात करें, उनकी जो यूज रेडियो वेव फ्रीक्वेंसी रफली 2500 मेगाहर्ट्ज के रेंज में इसको यूज़ करते हैं। दे आर अब्जॉर्ब बाय वाटर, फैट्स एंड शुगर। जिसको वाटर, फैट्स और शुगर, ये तीन चीज़ें जो मेन इंग्रेडिएंट्स हैं वो अब्जॉर्ब कर लेते हैं। When they are absorbed, they are converted directly into atomic motion and motion is converted into heat। मतलब जब इनको अब्जॉर्ब जो फैट, वाटर या शुगर अब्जॉर्ब करते हैं तो ये क्या होती है? डायरेक्टली इनटू एटॉमिक मोशन से रिलेटेड हो जाती है, कन्वर्ट हो जाती हैं, और ये मोशन किस में कन्वर्ट हो जाता है? हीट के अंदर। माइक्रोवेव्स ओवन का ये माना जाता है कि ओवन कुक फूड फ्रॉम इनसाइड आउट। इनसाइड आउट का मतलब क्या होता है कि जब हम भी कोई फूड को जब कुक करते हैं तो आपने देखा होगा कि कोई भी, मान लीजिए फॉर एग्जांपल हम लोग अगर पोटैटो का लें, हम आलू को गर्म करें तो सरफेस गर्म होती है, धीरे धीरे हीट अंदर जाती है। जबकि अगर हम माइक्रोवेव्स की बात करें तो बेसिकली माइक्रोवेव्स जो हैं उसके अंदर ऐसा कुछ पोर्शन नहीं होता कि वो केवल ऊपर ऊपर से ही हम क्या होगा, गर्म करेंगे। माइक्रोवेव कुकिंग जो जिसको बोलते हैं, वहाँ पर रेडियो वेव्स जो हैं वो पेनिट्रेट कर जाती हैं, मतलब पार कर जाती हैं फूड को, और वाटर, उसके अंदर अवेलेबल वाटर को और फैट मॉलिक्यूल्स को क्या करते हैं? एक्साइट करते हैं, और वहाँ से जो हीट है वो एक्साइट मतलब उनको एक्टिवेट कर देते हैं, एक्टिव करते हैं, जिससे कि फूड है वो गर्म हो जाता है। और यहाँ पर जो हीट है वो मतलब जनरेट होती है फूड के अंदर। इसीलिए माना जाता है कि किसी फूड मटेरियल में जिसमें अगर वाटर है खासकर, तो अगर वो चीज़ें से अगर आपने कभी सुना हो ना, तो माइक्रोवेव के अंदर एक होता है कि माइक्रोवेव ओवन में आप क्या कोई ऐसा बर्तन रखो तो बर्तन गर्म नहीं होता, खाना गर्म हो जाता है। तो वो इसीलिए होता है क्योंकि प्लास्टिक है, उसके अंदर वाटर कंटेंट नहीं है, तो वो उसके अंदर कुछ भी ऐसा चेंजेस नहीं आएगा उसकी हीट एनर्जी के अंदर। लेकिन जो फूड अवेलेबल है उसके अंदर जो पड़ा है उसके अंदर वाटर भी है, फैट भी है, तो वो क्या हो जाएगा? गर्म हो जाएगा। वो गर्म कैसे होता है उसके बारे में हम पढ़ेंगे आगे। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की अगर बात करें तो दो एलिमेंट्स होते हैं, एक तो वेवलेंथ और एक फ्रीक्वेंसी। वेव्स लेंथ इज अबाउट द लेंथ ऑफ टॉप टू टॉप ऑफ द वेव्स। इसके अंदर अगर मैं आपको बात करूं, इसके अंदर ये रहा। वेवलेंथ बेसिकली क्या है? देखो
इसमें देखा गया, वेवलेंथ इज अबाउट टॉप टू टॉप। टॉप टू टॉप का मतलब क्या है, इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट से लेके और इस पॉइंट तक, इसको बोलते हैं वेवलेंथ। और एक फ्रीक्वेंसी इज नंबर ऑफ वेव दैट अपीयर इन ए सेकेंड, मतलब और जो फ्रीक्वेंसी की बात करते हैं वो एक सेकंड में कितनी बार वेव्स हैं वो अपीयर हुई हैं उसको बोलते हैं फ्रीक्वेंसी। तो अगर सिंपल लैंग्वेज में हम बात करना चाहें तो फ्रीक्वेंसी बेसिकली क्या होती है, कितनी बार वो वाइब्रेट किया एक तरह से, उसको बोल देंगे हम फ्रीक्वेंसी। और अगर वो जो पीक टू पीक, मतलब आपको पता है कि इस तरह मोशन में, इस मोशन में जो मूव करती है और इस मोशन में जो मूव करती है, तो उनका टॉप से टॉप जब मिलाएंगे तो उसको वेवलेंथ बोलते हैं। एक तरह से हम ये कह सकते हैं, जैसे आपने देखा होगा स्पीड ब्रेकर्स होते हैं जो उस पर लगे होते हैं, खासकर जब हमारे जो क्या बोलते हैं उसको यार, फाटक वगैरह जो लगे होते हैं, देखो छोटे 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 कई सारे लगे होते हैं, तो वो जितना गैप उनके बीच का है, ऊपर से दो हमारे जो ब्रेकर्स हैं तो उनको क्या बोलते हैं, उस तरह से हम उसको कह सकते हैं कि वो हमारे क्या है, वेवलेंथ है। ठीक है। द वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स इन ए फ्री स्पेस सच एज वैक्यूम एंड एयर इज, वेलोसिटी होती है जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, एक तरह से जो गुजरने की जो एक कैपेबिलिटी होती है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की फ्री स्पेस, जैसे इस एयर वैक्यूम और एयर के अंदर, वो 3 लाख किलोमीटर पर सेकंड होती है। वेवलेंथ इक्वल्स टू दिस डिवाइडेड बाय फ्रीक्वेंसी। अच्छा ये एक है, जैसे अगर हम बात करें, ये देखो यहाँ से अगर हम लोग बात करें तो ये आयनाइजिंग रेडिएशन वाली होंगी, अगर इससे ऊपर है वो नॉन आयनाइजिंग वेव्स होती हैं। और एफएम की कौन सी है, मोबाइल फ़ोन्स के लिए एफएम रेडियो, माइक्रोवेव ओवन्स की जो देखो आप एफएम रेडियो की बिल्कुल आसपास होती है माइक्रोवेव ओवन, ये रेडियो फ्रीक्वेंसी होगी, ये इंफ्रारेड होगी। ठीक है। ये गर्म कैसे करती है, देखो हमें पता है कि हमारा, इसको आपको ऐसे नहीं, देखो हमें पता है कि फूड जो हमारा पानी है वो क्या होता है, डायपोलर इन नेचर होता है। जब डायपोलर इन नेचर होगा, पहले थोड़ा सा आपको बता देता हूँ उसका। द मेजर फूड कंपोनेंट वाटर, कार्बोहाइड्रेट, लिपिड, प्रोटीन, साल्ट्स इंटरेक्ट डिफरेंटली विद माइक्रोवेव because of primary mechanism microwave heating are dipolar rotation and ion acceleration. Microwave food depend heavily in salt and moisture content. थोड़ा सा इसके बारे में बता देता हूँ फिर आपको कि माइक्रोवेव्स क्या है। हमारे जो मेजर फूड कंटेंट्स कौन से होते हैं, वाटर होता है, कार्बोहाइड्रेट है, लिपिड्स हैं, प्रोटीन्स हैं, साल्ट्स हैं, जिनको मिनरल्स बोल देते हैं। ये अलग अलग तरीके से रिएक्ट करते हैं माइक्रोवेव्स में। और जो माइक्रोवेव हीटिंग जिसको हम बोल देते हैं वो क्या होता है, डाइपोलर रोटेशन। डाइपोलर रोटेशन आपको बताता हूँ क्या चीज़ होती है, और आयन एक्सेलरेशन पे ही काम करती है। और अगर कोई माइक्रो फूड है जो जिसके अंदर साल्ट या मॉइस्चर कंटेंट ज़्यादा है तो वो क्या होगा, माइक्रोवेव ओवंस के अंदर या माइक्रोवेव्स पे काफ़ी अच्छे तरीके से क्या करेगा, हैवीली रिएक्ट करेगा। ठीक है। वाटर कंसिस्ट ऑफ 2 हाइड्रोजन एटम एंड 1 ऑक्सीजन एटम। ठीक है। Those atom it does not have electric charge as whole, as oxygen is देखो इसमें आपको बताता हूँ, इसमें आपको समझ आ जाएगा। कहाँ गया पेट, देखो डाइपोलर इन नेचर का मतलब बेसिकली क्या है। मान लीजिए ये कोई हमारे पास एक मटेरियल है, इसके अंदर एक है पॉजिटिव, एक है नेगेटिव, और एक है नेगेटिव। अब ये डायपोलर इन नेचर का क्या मतलब है कि डायपोलर इन नेचर का मतलब ये है कि एक तरफ पॉजिटिव है, एक तरफ इसके नेगेटिव है, और होगा क्या जब इसके ऊपर इसको रेडियो फ्रीक्वेंसी कैसे काम करती है, इस तरह वेवलेंथ है। अगर ये हम दोनों इसकी बात करें, ये टॉप टू टॉप, तो ये वेवलेंथ है, और ये कितनी बार मूवमेंट की है इसको फ्रीक्वेंसी बोल देते हैं।
अगर आपको पता है कि इस लाइन से ऊपर वाले पोर्शन वो पॉजिटिव में आता है और यहाँ पे नेगेटिव में आता है, हमें ये भी पता है कि पॉजिटिव पॉजिटिव आपस में रिपेल करते हैं, मतलब एक दूसरे का वो दूर करते हैं, और अपोजिट अपोजिट जो हमारे जो ये वो है पोल्स हैं वो क्या करते हैं, एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। तो जब हम लोग इसके अंदर वेव छोड़ेंगे यहाँ पे, तो ये किस तरह जाएगी, इस तरह वेव्स, ठीक है। यहाँ पर मतलब प्लस माइनस चेंज होता रहेगा, ठीक है, प्लस माइनस चेंज होता रहेगा। तो इस हमारा ये क्या है, डाइ मान लीजिए वाटर मॉलिक्यूल है। अब ये भी क्या करेगा, इस वेव्स के साथ अपने आप को एडजस्ट करने की कोशिश करेगा, क्योंकि नेगेटिव नेगेटिव आपस में रिपेल करेंगे और नेगेटिव पॉजिटिव एक दूसरे को एडजस्ट करेंगे, तो ये भी अपने आप को एडजस्ट करने की कोशिश करेगा इसी के साथ। जब इसके साथ एडजस्ट करने की कोशिश करेगा तो ये मूव करेगा, कभी ऊपर कभी नीचे कभी ऊपर, इस तरह, कभी यूं आएगा कभी यूं आएगा, ठीक है। तो जब इस तरह मूवमेंट होती रहेगी इसकी, तो इसके कारण फ्रिक्शन प्रोड्यूस होगा, और वो फ्रिक्शन जो प्रोड्यूस होगा उससे क्या होगी, हीट प्रोड्यूस होगी, गर्माइश प्रोड्यूस होगी, ठीक है। माइक्रोवेव हीट इज जनरेटेड क्विकली एंड क्वाइट यूनिफॉर्म थ्रू आउट द मास। इसके अंदर एक बेनिफिट ये होता है कि लगभग जो फूड है उसके अंदर यूनिफॉर्मली, मतलब यूनिफॉर्मली क्या, पूरे फूड में बराबर हीट प्रोड्यूस होती है लगभग, और जल्दी होती है। फूड डू नॉट हीट फ्रॉम इन आउटसाइड टू इनसाइड विद इन कन्वेंशन। जैसे दूसरों में क्या करते हैं, आप गर्म जब करते हैं तो पहले बाहर हीट होता है, फिर धीरे धीरे हीट है वो कंडीशन के थ्रू अंदर जाती है, लेकिन यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं होता। Microwave can result is very rapid heating but requires special equipments, packaging materials. Some microwaves will not pass through metal cans and metal foils. Metal can and metal foils को यूज़ नहीं कर सकते हम लोग, क्योंकि यहाँ पर जब वो वेव्स जब इसके ऊपर लगती हैं तो उसके कारण फायर कैच, आग पकड़ने की भी चांसेस बढ़ जाते हैं, आग पकड़ जाती है। और इसीलिए इस माइक्रोवेव की लिमिटेशन ये होती है कि हमें स्पेशल इक्विपमेंट्स की ज़रूरत पड़ती है, स्पेशल हमारी पैकिंग, मतलब हर तरह के पैकिंग मटेरियल को यूज़ नहीं कर सकते, हर तरह के कंटेनर को हम यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि हर तरह के पैकिंग मटेरियल की कैपेबिलिटी नहीं होती वेव्स को अपने आप में से पास हो देने की। अगर हम लोगों ने ऐसा पैकिंग मटेरियल यूज़ कर लिया जो अपने आप में से किरणों को पास नहीं होने दे रहा, तो उसके कारण क्या होगा कि फूड है वो हमारा हीट नहीं होगा। उसके अलावा क्या, माइक्रोवेव हीटिंग प्रोड्यूस मेजर डिफरेंस इन फूड अपीयरेंस एंड अदर प्रॉपर्टीज कंपेयर टू कन्वेंशनल हीटिंग एंड ड्यू। हाँ, प्रोसेसिंग टाइम हमारा बहुत घटा देता है माइक्रोवेव हीटिंग, 90% अराउंड हमारा जो टाइम है वो बचा देता है, बहुत ही जल्दी इसके अंदर वो गर्म होता है। एडवांटेजेस क्या है, कुकिंग टाइम छोटा है, और डिस्ट्रक्शन ऑफ न्यूट्रिएंट्स लेस हैं, नो फिजिकल चेंजेस भी ज़्यादा नहीं होते फूड के अंदर। मेल्टिंग प्रोसेस अगर हमें करना, मेल्ट करना है किसी चीज़ को, वो भी ईजी है। स्टेरिलाइजेशन इफेक्ट भी दे देता है कुछ माइक्रोवेव स्टेल। उसके बाद थोइंग वगैरह में भी हम लोग यूज़ करते, देर इज नो फ्लेम वगैरह नहीं है, तो ऐसी कोई ज़रूरी नहीं है कि हमें, इवन जैसे कि अगर किसी कमरे में हम सिंपली किसी मेज पे रख के अगर कुछ गर्म करना चाहें तो भी हम लोग कर सकते हैं। जबकि दूसरे जो ओवन्स होते हैं उनमें या तो आग कर रही होती है या फिर साइड्स में रोड लगी होती है, ठीक है। जैसे कि अगर हम बात करें, जैसे मान लीजिए आपने देखा होगा सिंपली ओवन होते हैं, जैसे इस तरह उसका जो सामने होता है यहाँ पर रोड लगाई होंगी, वो गर्म होंगी और फिर गर्म होने के बाद वो चीज़ों को गर्म करेंगी, जिसके कारण हीट है वो हो सकता है अगर आपने कोई नीचे कोई लकड़ी वाला कुछ अपना रखा है कुछ मेज वगैरह, तो वो जलने के चांसेस वगैरह रहते हैं, और इसके अंदर ऐसा कुछ भी नहीं होता। तो डिसएडवांटेजेस क्या है, कंसर्न, हाँ, मेटल कंटेनर्स को इसके अंदर यूज नहीं कर सकते। हीट फोर्स कंट्रोल इज डिफ़िकल्ट, हीट फोर्स को थोड़ा डिफ़िकल्ट करना मुश्किल होता है। वाटर इवेपोरेशन काफ़ी ज़्यादा होता है। क्लोज कंटेनर को यूज़ नहीं कर सकते, ये भी एक बड़ी बात है, क्योंकि क्लोज कंटेनर के अंदर अगर आपने ढक्कन लगा के इसको अंदर गर्म किया तो इसके अंदर काफ़ी, क्योंकि वाटर इवेपोरेट ज़्यादा होता है तो स्टीम बन के ब्रस्टिंग हो जाती है। सरफेस टोस्टिंग इज इम्पॉसिबल। सरफेस टोस्टिंग का मतलब क्या है कि आपने टोस्ट वगैरह खाए होंगे तो सरफेस के ऊपर एक क्रिस्पीनेस आ जाती है, एक ब्राउनिश ने आती है, वो इसके अंदर ज़्यादा चांसेस, मतलब इसके अंदर पॉसिबल नहीं हो पाती, ठीक है। तो कुछ इसके एडवांटेजेस भी हैं, कुछ इसके डिसएडवांटेज भी हैं। कंटेनर है, जैसे मेटल कंटेनर आपको बताया था कि स्पार्क जनरेट हो जाता है और इसके कारण फायर कैच हो सकती है।
इन फूड हाँ, डिफरेंट फूड के साथ ये डिफरेंट तरीके से ये रिएक्ट करेगा। बैड इन्फ्लुएंस टू ह्यूमन बॉडी ऑफ माइक्रोवेव इन हाँ, माइक्रोवेव ओवन की अगर डायरेक्टली हमारी बॉडी के ऊपर लग डालते हैं तो वो भी हम बॉडी के लिए, ह्यूमन के लिए क्या, वो नुकसानदेह होते हैं। तो लीकेज ऑफ माइक्रोवेव मोस्टली अकर इन अ गैप ऑफ ओवन एंड डोर। खासकर लीकेज वैसे तो ऑटोमेटिक होते हैं ज़्यादातर माइक्रोवेव, अगर आप डोर जब तक क्लोज नहीं करोगे तब तक ओवन्स नहीं चलते, लेकिन कई बार गैप्स वगैरह के अंदर से वेव्स आ जाती हैं और वो बॉडी के लिए काफ़ी नुकसानदेह हो सकती हैं। अगर अफेक्ट ऑफ माइक्रोवेव ऑन फूड न्यूट्रिशन की बात करें तो माइक्रोवेव हीटिंग को ब्लांचिंग के लिए, कुकिंग के लिए, बेकिंग के लिए काफ़ी यूज़ किया जाता है। उसके अलावा थाइंग वगैरह के लिए यूज़ किया जाता है। अफेक्ट ऑन प्रिजर्वेशन ऑफ न्यूट्रिशनल क्वालिटी के ऊपर बहुत ज़्यादा अफेक्ट नहीं पड़ता। जो अफेक्ट मतलब इसके अंदर बेनिफिट क्या होता है कि हमें कोई चीज़ अगर गर्म करनी है तो लेस एनर्जी कंजप्शन से हम लोग डिहाइड्रेशन, ब्लांचिंग, कुकिंग वगैरह कर सकते हैं हाइजीन कंडीशन के अंदर। उसके अलावा अच्छा, स्पीडली भी कर सकते हैं, और स्पीडली हीटिंग होने के कारण हमारे जो न्यूट्रिशन लॉस हैं वो भी काफ़ी कम होते हैं एज कम्पेयर टू अदर कन्वेंशनल हीटिंग के। ठीक है, मतलब अफेक्ट उतना ही डालते हैं जितना कोई गर्म, पता नहीं, अफेक्ट इतना ही डालते हैं जितना सिंपली कोई गर्म हीट के कारण अगर कोई चीज़ को लॉस होता है। काफ़ी जल्दी गर्म होने के कारण कंटिन्यूस हीट, जैसे अगर हम लोग किसी चीज़ को यूँ गर्म करते हैं तो वो काफ़ी देर तक उसको गर्म करते रहते हैं और फिर वो सही हमारे डिज़ायर्ड टेम्परेचर पर पहुँचता है। और उसके कारण क्या होता है, जितनी देर तक हाई टेम्परेचर पे कोई फूड रहेगा तो उसके अंदर न्यूट्रिशनल लॉस काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। लेकिन माइक्रोवेव में ऐसा कुछ नहीं है, आपने डाला, ऑन किया और उसी टाइम वो सडनली वो गर्म हो जाता है। मतलब ऐसा नहीं है कि पहले ओवन को गर्म करना पड़ रहा है, फिर बर्तन को रख रहे हैं, फिर वो भी टाइम ले रहा है, वो ऐसा नहीं होता। ठीक है, ओवरऑल द न्यूट्रिशनल इफेक्ट ऑफ माइक्रोवेव ऑन प्रोटीन, लिपिड, मिनरल्स अपीयर मिनिमल होते हैं। और कोई इसका उसके अलावा कोई इफेक्ट है माइक्रोवेव्स का न्यूट्रिशनल, जो हमारे कंपोनेंट्स हैं जैसे कि कार्बोहाइड्रेट वगैरह, उनके ऊपर भी बहुत ज़्यादा कोई ऐसा इफेक्ट नहीं देखा गया जिसके कारण हम ये कह सकें कि माइक्रोवेव फूड है वो ज़्यादा खाने, मतलब उसको कंज्यूम करने से हमारे बॉडी पे कोई नुकसान होता है। एनी ये सी बिल्कुल है कि कोई भी मेथड अगर कुकिंग का है तो वो कुछ ना कुछ न्यूट्रिशन लॉस करेगा, बट द की वेरिएबल आर हाउ मच वाटर इज यूज इन द कुकिंग। देखो, दूसरे कुकिंग मेथड में कई बार क्या करता है, हमें वाटर वगैरह की भी यूज़ करना पड़ता है, तो उसके अंदर भी न्यूट्रिशन लॉस होने के चांसेस रहते हैं। जो हमारे फैट सोल्यूबल विटामिन वगैरह लॉसेज होने के चांसेस रहते हैं, वो भी इसमें नहीं होते, क्योंकि यहाँ पर पानी को स्पेशली ज़रूरत हमें नहीं होती एडिशनल डालने की। जो है फूड के अंदर, उसी से हमारा फूड है वो गर्म हो जाता है। उसके अलावा स्पाइनेच रिटेन नियरली ऑल इट्स, उसके अलावा स्पाइनेच है जो वो भी माइक्रोवेव पे अपने उसके अंदर कोई लॉस नहीं होता। स्टीमिंग ऑफ वेजिटेबल टेंड टू मेंटेन मोर न्यूट्रिएंट्स होते हैं स्टीम्ड वेजिटेबल थ्रू माइक्रोवेव एज कम्पेयर टू अदर। ठीक है, उसके अलावा अगर हम बात करें इनकन्वेंशन ऑफ द प्रोडक्ट सराउंड हॉट एयर विच हीट्स, ये आपको बता दिया कि पहले वो सरफेस को ड्राई करेगी, उसके बाद फूड को गर्म करेगी। लेकिन माइक्रोवेव में डायरेक्टली हम फूड को गर्म कर लेते हैं, कोई स्पेस को काफ़ी देर तक हमें टेम्परेचर हाई पे रखने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती। तो कुछ इसके न्यूट्रिशनल लॉस की अगर बात करें तो न्यूट्रिशनल लॉस इसके अंदर नहीं होते एज कम्पेयर टू अगर कन्वेंशनल हीट की बात करें। लेकिन कुछ एक इसकी लिमिटेशन है कि हमें जो हीटिंग इफेक्ट या जो ब्राउनिंग कलर जो होता है, या सरफेस टोस्टिंग की बात करें, क्रिस्पीनेस की बात करें, वो इतना प्रॉपर इसमें नहीं आ पाता जितना आना चाहिए, मतलब जितना कन्वेंशनल ईटिंग में आता है, और जिसके कारण एक अच्छा फ्लेवर जिसको हम कह सकते हैं वो आता है, वो नहीं इसके अंदर आ पाता प्रॉपर। तो इसको एक आपको वीडियो भी शेयर करता हूँ मैं। इस वीडियो के अंदर भी हम लोग थोड़ा देखेंगे इसको कि माइक्रोवेव हीटिंग के बाद थोड़ा सा ग्राफिक्स वगैरह देखें तो थोड़ा सा आपको लगता है कि ज़्यादा अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो
हाउ माइक्रोवेव ओवन वर्क्स, ये थोड़ा सा ऊपर वाला लाइन हट गई है, हाउ ए माइक्रोवेव ओवन वर्क्स सही हट गया, तो ओवन वर्क्स ये आपको दिख रहा होगा। तो ये वीडियो देखते हैं। This microwave oven is a truly remarkable feat of engineering. The rapid heating that makes microwaves popular is made possible by power provided from. अच्छा, माइक्रोवेव ओवन की एक हिस्ट्री के हिसाब से पता, इसकी जो खोज हुई थी वो जो मैंने पढ़ी थी उसके हिसाब से माना जाता है कि क्या हुआ था कि साइंटिस्ट अदर अदर वेव्स के ऊपर काम कर रहे थे। तो एक साइंटिस्ट है, वो उसकी जेब पे वेव्स पड़ी और उसकी जो चॉकलेट थी उसकी जेब में वो मेल्ट हो गई। तब उन्होंने स्टडी किया तो उन्हें पता लगा कि एक रेडियो वेव और इंफ्रारेड के बीच में एक वेव्स हैं जिनको माइक्रोवेव्स उन्होंने नाम दिया, और जो हीट प्रोड्यूस करने के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। तो वहाँ से माइक्रोवेव्स की वही क्या कह सकते हैं खोज हमें हुई। और स्टार्टिंग में जब माइक्रोवेव्स थे वो काफ़ी कॉस्टली हुआ करते थे, लेकिन धीरे धीरे टेक्नोलॉजी बढ़ी, रिक्वायरमेंट इनकी डिमांड भी बढ़ी, तो धीरे धीरे इनके जो प्राइस हैं वो काफ़ी लो हो गए। माइक्रोवेव ओवन में एक इस तरह का पार्ट होता है जिसको वैक्यूम ट्यूब बोलते हैं। इसी तरह का पार्ट रेडियोस के अंदर भी होता है, उसके अंदर भी एक वैक्यूम ट्यूब होती है, वो थोड़ा सा उसकी जो आजकल, पहले के वैक्यूम ट्यूब्स कुछ और डिफरेंट होती थी, ये न्यू टाइप ऑफ लुक वैक्यूम ट्यूब्स हैं। Now, if you picture a vacuum tube at all, it's likely in a radio like this. Inevitably, tiny transistors and microchips replace clunky vacuum tubes, but it's too soon to relegate them to the museum. Microchips can't easily replace tubes for producing power, for example, in heating food. Now, a microwave contains three main components. A vacuum tube called a magnetron. It generates the energy that heats food. A waveguide hidden in the wall to direct that energy to the food, and a chamber to hold the food and safely contain the microwave radiation. In principle, a microwave oven heats no differently than any other type of heat transfer. At a molecular level, heat is a transfer of energy that results in increased motion of the molecules in a substance. Since we aren't quantum-sized, we observe this increase in motion as a rise in temperature. In a traditional oven or stove, we heat food by placing a pan on a burner, or in the oven where the walls radiate heat, which cooks the outside of the food. The insides cook when heat transfers from the surface of the food to its interior. कन्वेंशनल अगर ओवन की बात करें तो वहाँ पर क्या हो रहा है, सेंटर कूल है, साइडों में हीट जा रही है पहले और फिर साइडों से वो सेंटर में जाएगी। जबकि अगर बात करें हम लोग माइक्रोवेव की, तो यहाँ पर यूनिफॉर्म हीटिंग होती है, सेंटर भी गर्म है, साइडों में भी हीटिंग है एज के अंदर। तो यहाँ पर ये माना जाता है इनसाइड आउट, मतलब सेंटर से बाहर की तरफ हीट आ रही है। तो माइक्रोवेव ओवन में और कन्वेंशनल ओवन के अंदर हीटिंग का एक ये भी डिफरेंस होता है। Penetrates into the food, which means the whole mass of the food can be cooked simultaneously. How does it do this? Well, our food is filled with water, which is positively charged at one end and negative at the other. To give these molecules more energy, we expose it to electromagnetic waves that emanate from the tube. By definition, the waves have the electrical and magnetic. देखो ये जो है, ये क्या है, इसके वेवलेंथ्स हैं। डायरेक्शन क्या है, इधर देखिए। Fields that change direction rapidly. For this oven, the direction of the fields change 2.45 billion times per second. Water will try to align with the radiation rapidly. For this oven, the direction of the fields change 2. देखो ये मॉलिक्यूल क्या करेगा, अब ये पॉजिटिव नेगेटिव आपको बताए थे, तो ये क्या होते रहेंगे, ये डायरेक्शन चेंज करते रहेंगे, ये भी उसके हिसाब से उसको डायरेक्शन चेंज करनी पड़ेगी। तो एक सेकंड के अंदर ये इतनी बार इसको कहते हैं 2.5 मेगा हर्ट्ज पे इसकी जो फ्रीक्वेंसी है, इतनी बार इसको क्या करना पड़ेगा, अपनी पोजीशन को चेंज करना पड़ेगा। जब एक सेकंड की इतनी बार वो जब अपनी चेंज करेगा पोजीशन, तो वहां पर वो हीट फ्रिक्शन प्रोड्यूस होगा और जिससे हीट प्रोड्यूस होगी। Water will try to align with the radiation's electric field. The changing field rocks the water molecules back and forth rapidly, and molecular friction from this creates heat as the motion disrupts the hydrogen bonds between neighboring water molecules. Now, you can get an idea of the wavelength of the energy emitted from the magnetron using cheese.
वही हीट करके दिखाएगा आपको। ये शील्ड लगी होती है, ये जो आपको दिख रहा था ये शील्ड लगी होती है। इस शील्ड से क्या होगा, उस शील्ड से क्या था कि फूड वो जो वेव्स हैं वो बाहर नहीं आ सकती। ठीक है, तो इसके अंदर एक चीज़ और दिखाने वाली थी आपको। यहाँ पर इसमें ऑक्सीलेटर लगा होता है जो वेव्स को प्रोड्यूस करता है, और उसके अलावा एक गाइड होता है जो वेव्स को फूड के ऊपर ही डालता है। इसके अंदर एक रोटेटिंग डिस्क है, उसका अगर आने के बाद आपको दिखाएंगे। और उसके अंदर एक नीचे डिस्क होती है जो घूमती रहती है ताकि वेव्स है, क्योंकि दूसरे कन्वेंशनल ओवन में क्या होगा कि वो ये जो पूरा एक ओवन दिखाया हुआ था इसमें अंदर, it generates the energy that heats food. A waveguide energy that heats food. A waveguide. हाँ, ये देखो, ये जो चैम्बर होता है, ये जिस चैम्बर की जो बात कर रहा था मैं, ये चैम्बर में साइडों में यहाँ पे हीटिंग एलिमेंट लगा होता है। तो फूड यहाँ रख दिया, कहीं पे भी रख दिया तो वो हीट बराबर हो जाएगा। लेकिन ओवन्स के अंदर क्या होता है, इनके अंदर यहाँ पर एक गाइड होता है जो वेव्स को फूड के ऊपर डालता है। तो ये जो डिस्क है, इस डिस्क के ये जो रोटेटिंग डिस्क होती है कांच की, इसके ऊपर खाने को रखते हैं और ये घूमती रहती है और वेव्स इसके ऊपर गिरती रहती हैं। अगर आपने एंगल सही पे नहीं रखा या प्रॉपर नहीं रखा, या तो अगर वेव्स पे प्रॉपर नहीं गिरी तो फूड है वो गर्म नहीं होगा। तो एक डिफरेंस ये भी हो जाता है। इसके अंदर क्या, कहीं पे भी आपने रखा, इसके अंदर रोटेट करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, लेकिन रोटेशन दोनों में बेनिफिट ये हो जाता है कि प्रॉपर यूनिफॉर्म हीटिंग हो जाती है। hidden in the wall to direct that energy to the food. ये गाइड दिखा रखा था ना इसके अंदर, ये ओपनिंग फॉर वेव गाइड यहाँ पे, ball to direct that energy to the food and a chamber to hold the food and safely contain the माइक्रोवेव हीटिंग के बारे में हम लोगों ने पढ़ लिया, माइक्रोवेव के वर्किंग के बारे में पढ़ लिया, उसके अंदर क्या क्या इफेक्ट होते हैं। इफेक्ट मैंने कुछ एक आपको बता दिए हैं, कुछ आप थोड़े मोटे उसके अंदर पढ़ सकते हो। तो आप लोगों को ये भी बता दिया इसका वर्किंग प्रिंसिपल बेसिकली क्या है। ठीक है, तो ये कुछ थे हमारे PFPP के अंदर प्रिंसिपल्स ऑफ फूड प्रोसेसिंग एंड प्रिजर्वेशन। Expose it to electromagnetic waves that emanate from the tube. By definition, the waves have electrical and magnetic fields that change direction rapidly. For this oven, the direction of the fields change 2.45 billion times per second. Water will try to align with the radiation's electric field. The changing field rocks the water molecule back and forth. थोड़ा नेट स्लो है, नहीं तो आपको कंटिन्यू एक वीडियो दिखा देता और चलते हुए। तो आप लोगों को मुझे लगता है कि समझ में आ गया होगा कि माइक्रोवेव्स हैं वो कैसे काम करते हैं। फिर भी अगर कुछ होगा तो अगर आप मुझे बता देना, ताकि कोई और वीडियो बना के हम लोग इसके अंदर स्टडी कर सकें, पढ़ सकें, इसको समझ सकें। हाँ, ये चीज़ दिखाना चाह रहा था मैं आपको। उन्होंने ग्राफिकली रिप्रेजेंटेशन दी हुई है, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन दी है, जिससे रिप्रेजेंटेशन से हमें आइडिया लग जाएगा कि लगता है कि भाई बेसिकली होता क्या है। तो चलो ठीक है भाई, हम लोग कुछ और होगा तो हम इसको करेंगे, पढ़ेंगे। ठीक है, तो लास्ट जो हमारा वेवलेंथ ये माइक्रोवेव हीटिंग है वो कंप्लीट हो गया।